क्या आप जानते हैं, जम्भाई लेना सिर्फ इंसानों के लिए नहीं बल्कि कुत्तों के लिए भी एक दिलचस्प चीज है। अगर आप जम्भाई लेते हैं तो करीब 50% संभावना है कि आपका कुत्ता भी जम्भाई लेने लगेगा। इसका मतलब यह हो सकता है कि आपका प्यारा साथी आपकी फीलिंग्स को समझ रहा है और आपके साथ गहराई से जुड़ रहा है। लेकिन हो सकता है कि वो सोच रहा हो, अरे भाई ये तो बहुत बोरिंग हो रहा है। तो अगली बार जब आप जम्भाई लें तो अपने कुत्ते को जरूर देखिए, शायद वो चुपके से आपकी स्टाइल कॉपी कर रहा हो। और हां, उंगली का सही इस्तेमाल करना मत भूलिए। नीचे लाइक दबाइए, सब्सक्राइब कीजिए और घंटी भी बजाइए ताकि ऐसे ही मजेदार वीडियो आपको सबसे पहले मिले।